कराची में गर्मी की शदीद लहर में कमी। मानसून की बारिशें मामूल के मुताबिक होंगी। महकमा मौसमियात की पेशनगोई। बूंदाबांदी, मौसम खुशगवार और समंदरी तूफान वायु का असर। ये जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के बटन पर क्लिक कीजिए। कराची में 3 रोज से जारी हीट वेव यानी गर्मी की शदीद लहर में कमी वाक़ होना शुरू हो गई है। आपको बताएं कि इतवार को शहर का दर्जा हरारत कई डिग्री की कमी से 35.7 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। पारा कम होने से हीट इंडेक्स भी गिर गया। गुज़िश्ता रोज की शाम तक समुद्री हवाएं मुकम्मल तौर पर बहाल होने का इम्कान था। साहिली मकामात पर लहरों की बुलंदी में इजाफा रिकॉर्ड किया गया, जबकि जुनूब मगरिबी हवाएं चलने की वजह से मतला जुज़वी अबर आलूद, जबकि चंद इलाकों में बूंदाबांदी हुई है। महकमे मौसमियात के मुताबिक समंदरी तूफान कराची के ज़ेरी मकाम और मजीद करीब होने के बाइस गुज़िश्ता दिन दर्जा हरारत में इजाफे का सबब बना। आज शहर का पारा 36 से 38 डिग्री के दरमियान रहने की, जबकि मंगल से यानी आज से मौसम मुतवाजन होने की तवक्को है। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट कराची सरदार सरफराज के मुताबिक इतवार को समंदरी तूफान कराची के जुनूब मगरिब में था, ताहम आज तूफान अपना रुख दोबारा से तब्दील कर सकता है, जिसके बाद आज रात गए वायु का भारतीय गुजरात के साहिल से टकराने का इम्कान है। जबकि इतवार को जारी करदा एडवाइजरी में समंदरी लहरें बुलंद होने की वजह से मछेरों को खुले समंदर में मछली के शिकार पर जाने से गुरेज की हिदायत भी की गई है। इसके साथ साथ आपको ये बताते चलें कि कई रोज से जहमत के बाद कराची में मौसम शहरियों के लिए रहमत बनना शुरू हो गया। गुज़िश्ता रात चंद इलाकों में बूंदाबांदी से मौसम खुशगवार होना शुरू हो गया था। गुज़िश्ता रात कराची के इलाके डिफेंस, क्लिफ्टन, आई चौंधरीगर रोड, सदर और दीगर इलाकों में बूंदाबांदी हुई, जिससे गर्मी का जोर टूट गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज कराची में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 34 से 36 डिग्री सेंटीग्रेड के दरमियान रहने का इम्कान है। दूसरी जानिब आपको बताते चलेंगे समुद्री तूफान वायु का असर समंदर में तुग़यानी के बाइस समंदर बिफरना शुरू हो गया था। आपको बताएं कि हॉक्स बे के साहिल सैंड स्पीड पर समंदर का पानी सड़क पर आ गया। कई किलोमीटर तक समंदर की लहरें सड़क तक आ गई थीं। पानी की तेजी से कई हट ज़ेरे आब आ गए। दर्जनों गाड़ियां सड़क पर पानी और मिट्टी में धंस गई थीं। दूसरी जानिब बात करेंगे ठट्ठा की, जिसके साहिली इलाके केटी बंदर और गिरदोनवा में मिट्टी का तूफान और तेज़ हवाएं चलीं। आपको बताएं कि तूफान और तेज़ हवाओं की वजह से शहरी घरों में महसूर होकर रह गए थे।